21 जुलाई शहीद दिवस पर पूरे पश्चिम बंगाल से कोलकाता में टीएमसी सपोर्टर उपस्थित हुए। उन्हीं को ध्यान में रखते हुए वार्ड 39 के काउंसिलर मोहम्मद जसीमुद्दीन ने सभी के लिए ठंडा शरबत, चना, खजूर आदि का इंतजाम किया। यही नहीं, यदि किसी व्यक्ति को कोई शारीरिक परेशानी हो तो उसके लिए मेडिकल कैंप की भी सुविधा उपलब्ध कराई गई। वार्ड 39 के काउंसिलर मोहम्मद जसीमुद्दीन ने खुद अपनी निगरानी में ये सारा कार्य संपन्न किया। आज जिस तरह से पूरे कोलकाता में, पूरे पश्चिम बंगाल से जिस तरह लोग आए हैं 21 तारीख के शहीद दिवस में, क्या लग रहा है आपको? देखिए, सबसे पहले बात, 21 जुलाई शहीद दिवस है और ये दिन ऐतिहासिक दिन है, 1993 से मनाई जाती है। ये किसी बीजेपी को दिखाने के लिए या मोदी को दिखाने के लिए नहीं है। 1993 से जब 21 जुलाई ममता बनर्जी के नेतृत्व में, जब नो वोट नो आईडेंटी कार्ड के नारे के साथ, अब बेरोजगारों को रोजगार देना पड़ेगा इस नारे के साथ, जब 21 जुलाई 1993 में ममता बनर्जी जी के क्यादत में जो तहरीक हुई थी, जिसमें ज्योति बसु की पुलिस ने, माया वहास की पुलिस ने अंधाधुंध जो फायरिंग की थी, जिसमें 13 शहीद हुए थे, सैकड़ों कर्मियों का जो है वो गोली खाना पड़ा था, किसी का हाथ में गोली, किसी को पैर में गोली, और हजारों की तादाद में लाठियों का शिकार हुए थे। उसी दिन से लेकर आज तक ममता बनर्जी के नेतृत्व में ये शहीदों को खराज श्रद्धांजलि देने के लिए ये दिन मनाया जाता है, और ये कोई शक्ति प्रदर्शन नहीं बल्कि उनको श्रद्धांजलि प्रदर्शन है। हम अपने शहीदों को आज भी नहीं भूले हैं, और जब तक तृणमूल कांग्रेस का झंडा एक जन भी पकड़े रहेगा तब तक हम शहीदों को नहीं भूलेंगे। दूसरी बात कि मगरबी बंगाल में पिछले चुनाव के बाद जिस तरह से हवा तैयार किया जा रहा है, ये तो CPM का वोट था जो बीजेपी को नसीब हो गया, लेकिन हमारी तृणमूल कांग्रेस की नेत्री ममता बनर्जी के नेतृत्व में जो तृणमूल कांग्रेस है उसका 4% वोट बढ़ा है, 4% वोट बढ़ा है, 4% वोट वृद्धि हो चुकी। सुतरांग ममता बनर्जी क्षमता कम ही नहीं, लोकसभा निर्वाचन ममतार क्षमता बेड़े 4% वृद्धि होटे, और বিজেপি হচ্ছে 18টা সিট নিয়েছে, তাতে আমাদের 12টা নোকসান হয়েছে, 2টো বিজেপি কংগ্রেসের ক্ষতি হয়েছে, 2টো CPM এর, আর আমাদের ক্ষতি হয়েছে 12টা। সেই ক্ষতিটা আমরা হয়েছে, আমরা আত্মসমীক্ষা করছি, আমরা এই দুর্বলতা কাটিয়ে উঠে আবার নতুন করে 2020 দেখবেন কলকাতা তৃণমূল কংগ্রেসের ছিল, তৃণমূল কংগ্রেসের থাকবে, আর 2021 দেখবেন পশ্চিমবাংলা মমতা ব্যানার্জির ছিল, মমতা ব্যানার্জি আছে, আর মমতা ব্যানার্জি থাকবে। আমরা প্রত্যেক বছর আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের নির্দেশে দূর দরাজ থেকে যে মানুষগুলো আসেন, সারা পশ্চিমবাংলা জুড়ে যে বিভিন্ন জেলা থেকে যে মানুষ আসেন, বিশেষ করে এখানে মুর্শিদাবাদ, মালদা থেকে শুরু করে, নদিয়া থেকে শুরু করে, উত্তর চব্বিশ পরগনা থেকে শুরু করে, এই মানুষগুলো সব সেন্ট্রাল এমনি আসে, পার্টি নির্দেশে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের আদর্শ যে দূর দরাজ থেকে যে মানুষ আসেন, তার মধ্যে অনেক বয়স্ক মানুষ থাকে, অনেক বাচ্চা বাচ্চা ছেলেও থাকে, ইয়াং ছেলেরাও থাকে, অনেক সময় তারা রাস্তা হারিয়ে ফেলে, তাদের খিদে পায়, তাদের জলের প্রয়োজন পড়তে পারে ইত্যাদি ইত্যাদি, তাদের যারা সুষ্ঠুভাবে তারা সমাবেশে অংশগ্রহণ করতে পারে, সুষ্ঠুভাবে যারা বাড়ি ফিরতে পারে, এই দায়িত্ব মাথায় নিয়ে, এই কর্তব্যবোধ মাথায় নিয়ে আমরা প্রত্যেক বছর এখানে 39 নম্বর ওয়ার্ড তৃণমূল কংগ্রেস কর্মীরা আমরা এখানে বসবো। সকাল সাড়ে নটার দিকে ক্যাম্প শুরু হয়েছে এবং শেষ অবধি, আপনি জানেন এই সেন্ট্রাল এমনি দুপাশে বাসগুলো আছে, যতক্ষণ অবধি এই বাসগুলো চলে না যায় ততক্ষণ অবধি আমাদের এখানে দায়িত্ব, আমাদের কর্তব্য এখানে আছে। আমরা প্রত্যেকটি মানুষ, হতে পারে কোনো মানুষ যদি হারিয়ে যান আমাদের কাছে আসেন, তাদের আমরা সঠিক জায়গায় পৌঁছে দিই, এবং এই সমস্ত মানুষের সহযোগিতার জন্যই আপনি একটা কথা বললেন, কত মানুষকে এই গঠন করবে, হাজার হাজার মানুষ আমাদের এখানে, আমরা দেখছেন আপনারা জল আছে, শরবতের আয়োজন আছে, কিশমিশ আছে, দু রকমের চানা, একটা নুনকা চানা আছে, একটা মিষ্টি চানা, আমরা এখানে খেজুর আছে, আমরা এখানে মেডিকেল ক্যাম্প করেছি, আমরা সব এখানে করেছি মানুষের স্বার্থে,
যতক্ষণ না মানুষ এখান থেকে বেরিয়ে যাচ্ছে আমরা এখানে আছি, মানুষের কোনো অসুবিধা হবে না, তাই আমরা এখানে আছি। আপনারা দেখবেন আমার ডান হাতে আজকে শহীদ দিবস, 13 জন যে শহীদ হয়েছিলেন তার স্মৃতিতে একটা শহীদ মঞ্চ করেছি আমরা, সেখানেও আমাদের নেতা কর্মীরা সেখানে মাল্যদান করেছেন। আগে আমরা মাল্যদান করেছি, শহীদদের স্মরণ করেছি এবং এখানে আজকে আমরা সারাদিন যতক্ষণ অবধি একজনও মানুষ যারা এই এই সমাবেশে অংশগ্রহণকারী একজনও বেঁচে থাকবে আমরা তখন অবধি এখানে বসে থাকবো। आप जो अभी हर कैंप में इतनी सारी चीज़ें लगी हैं, जैसे चना है, पानी बढ़ रहा है, वहाँ पर आपने मेडिकल कैंप किया, आपने घूम घूम के जायजा लिया, अभी एक एक चीज़ का इसका क्या मतलब है आपको? मैं तो जायजा लूंगा ही, क्योंकि मुझे तो ये देखने की जरूरत है कि सब ठीक ठाक चल रहा है कि नहीं, तो जहाँ पर कुछ ठीक ठाक नहीं होगा उसको ठीक करना मूल उद्देश्य ये है, यही है कि जो लोग समावेश में आए हैं ममता बनर्जी के कांधे से कांधा मिलाकर, ममता बनर्जी की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए जो लोग आए हैं, तो उनकी देखभाल की हमारी जिम्मेदारी है। और हम लोग तब तक यहाँ बैठे रहेंगे, चाहे वो मेडिकल कैंप हो, चाहे वो स्नैक्स का कैंप हो, वाटर शरबत कैंप है, या यहाँ पर हम लोग कोई भी यात्री जो रास्ता गुम हो गए हैं या हिरा गए हैं या किसी तरह की सहायता चाहिए। पिछले साल एक घटना घटा था, 5 बच्चे आए थे, नौजवान छात्र, जो काफ़ी रात में आए थे और बोले हम लोग हिरा गए हैं और रात का कोई ट्रेन नहीं है, तो हम लोग उसको रात में सुलाए थे अपने ऑफिस में, रात में खाना खिला के सुला दिए, सुबह में उसको हम लोग ट्रेन में छोड़ दिए। तो ये कैंप का मकसद ही है कि जो लोग समावेश में आए हैं और समावेश में आने वाले तमाम लोगों की हौसला अफजाई के लिए, उनके समर्थक उनको हौसला देने के लिए और उनकी मदद के लिए हम लोग यहाँ पर हैं। स्टार अनुभव न्यूज़ कोलकाता।